हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube चैनल ब्रेनने की ब्लॉग्स में। और अभी मैं ज्वालापुर में हूँ। अभी स्नोड में हूँ और यहाँ पे पिछले दिन शादी थी। हम यहाँ पे मैरिज में आए हुए हैं और अभी जा रहे हैं हम बनाग देवता जी के पास, और काफ़ी नज़दीक है यहाँ से, और उनके भंडार जा रहे हैं ये। और ये रास्ता है और बगीचों के बीचों बीच, और ये जो आपको बगीचा दिख रहा है ये सेब का बगीचा है। तो ये देखिए, अभी यहाँ पे धूप है, अभी धीरे धीरे नीचे को आएगी। देखिए पहाड़ों में कितने खूबसूरत मंदिर होते हैं और डिजाइनिंग काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत। और ये मेरे साथी हैं, ये देखिए। और ये जो नीचे आपको भंडार दिख रहा है ये बनाग देवता जी का है। और स्नोर वैली में सबसे खूबसूरत भंडार अगर किसी का है तो बनाग देवता जी का है। ये देखिए अभी ये प्रभु का स्थान बनाग देवता जी का, ये देखिए। ये आसपास के घर है, यहाँ पे अजय भंडारी के घर आप देख सकते हैं। और ये एंट्रेंस गेट, चंद्रमोहन हाथों में फूल प्रभु के लिए। भंडारा हमने देखी हुई है, अभी बस हम अंदर जाने वाले हैं। अभी चांदों ने फूल लाए हैं बनाग देवता के लिए, अब हम जाने वाले हैं अंदर। ये देखिए लकड़ी के मकान लोगों के कितने खूबसूरत हैं। तो ये आसपास के मकान आप देख सकते हैं। और ये प्रभु का, सबसे पहले यहाँ पे अपने आप को पवित्र करना पड़ता है, जैसे कि चांदों ने किया मेरे। ये देखिए एंट्रेंस गेट। पहली बात ऐसी ना, रोड साइड पे खबर वो करने की नहीं नहीं कितना कितना तू क्यों लाए बनाना 60 दे बस होगा 7 फिर दे बस होगा 5 ठीक है। शादी के जाए प्रेस में डाल के बहुत बोलूँ ना 5 और साथ खा दो है ऐसा ही करना अभी आपको हमने दिखाया भंडार में प्रभु के दर्शन करवाए और भंडार में भी लेके गए।
और आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत लग रहा है पहाड़ों में बनाक देवता जी का मंडार। और ये जो जगह है ये ज्वालापुर है। और अभी हम जा रहे हैं मंदिर की ओर। जब हम ऊपर से आए थे बगीचे से, स्टार्टिंग में हम आपको बता रहे थे कि हम पहले मंदिर में जाएंगे, बट पहले मंडार में ही गए। बट अभी मैं जा रहा हूँ मंदिर की ओर और आपको दिखाते हैं मंदिर के पास प्रभु का स्थान कैसा है और वहाँ पे व्यू क्या है और क्या क्या चीज़ें वहाँ पे है। और ये है वेलकम गेट, ये देखिए। और यहाँ पे एक और गेट है, ये क्या प्रभु का मंडार। आई होप आपको ये वाला ब्लॉग बहुत ही अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। और अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें। अब मिलते हैं न्यू ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय। यहाँ से थोड़ा सा हम देखते हैं कैसा व्यू आता है। ये देखिए प्रभु का खूबसूरत भंडार, और क्या से अच्छे से कवर होगा ये देखिए। और आसपास के पहाड़ और मौसम काफी क्लीन है।